हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। आज मैं रेड किडनी बीन्स यानी कि लोबिया और साथ में उबले हुए चावल यानी कि बॉइल्ड राइस बना रही हूँ। तो ये मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज काटे थे किडनी बीन्स के लिए, और ये साथ में 1 टीस्पून मैंने गरम मसाला, सूखा धनिया 1 टीस्पून, साथ में सुरख मिर्च 1 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून, और साथ में सूखा ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून, और काली मिर्चें 1 टीस्पून, सॉरी 1 टीस्पून जी मैंने डाली है। और साथ में लहसुन अदरक एक एक टेबल स्पून डाला है मैंने। और ये मैं आधा कप में ऑयल डाल रही हूँ प्रेशर कुकर में, और उसके अंदर मैंने ये जो 2 मीडियम साइज़ के प्याज हैं मैं उनको काट के डाल दूँगी। और उसके बाद इनको थोड़ा हल्का सा मैं ब्राउन करूँगी। जबकि इनकी टिप्स जो है हल्की सी ब्राउन हो जाएं, तो फिर इसके अंदर मैं लहसुन और अदरक डालूँगी। इससे ये होता है कि अगर अगर हम ऐसे ही डाल देंगे तो लहसुन अदरक तो भून जाएगा, लेकिन प्याज जो है वो पकने में बहुत ज़्यादा टाइम लेगा। तो इसको पहले प्याज को थोड़ा फ्राई करें, फिर उसके बाद इसके अंदर लहसुन अदरक डालें। और ये देखें, दूसरी तरफ मैंने चावलों के लिए भी पानी मैंने रख दिया है। पानी चावलों के लिए मैंने खुला डाला है कि इनको मैंने उबालना है। तो इसमें जो है मैं ज़्यादातर जो चावल बनाती हूँ, मैं ये देखिए मैंने लहसुन अदरक अभी डाल रही हूँ इसमें प्रेशर कुकर में। अब इनको मैं भूनूंगी। तो मैं आपको बता रही थी कि उबले चावल जब भी मैं बनाती हूँ वो मैं हमेशा ज़्यादातर मैं खुले पानी में नहीं बनाती। मैं पानी नाप के और उसी उसी चावलों में मैं उसी पानी में चावल पकते हैं, और फिर मैं दम पे लगा देती हूँ। और जो कभी होता है खुला पानी डाल देती हूँ, और उसके अंदर नमक, थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ, उससे वो जुड़ते नहीं हैं। तो वो है उबाल के, तो फिर जो इन चावल पकते हैं तो मैं फिर ये डाल देती हूँ पानी को निचोड़ के। तो इसको दम पे दे देती हूँ। तो ये देखें, अभी मैंने क्या कहते हैं, लहसुन अदरक कुछ ज़्यादा ही वो रेड होना शुरू हो गए थे, तो मैंने चूल्हे से हटा लिया है। तो इसमें मैंने जो चीज़ें आगे मैंने बताई हैं आपको, जैसा कि सुरख मिर्च 1 टेबल स्पून, नमक 1 टेबल स्पून, हल्दी 1 टीस्पून, गरम मसाला 1 टीस्पून, सूखा धनिया 1 टीस्पून, और साथ में काली मिर्चें 1 टीस्पून, ज़ीरा पाउडर 1 टीस्पून मैंने डाला है। और साथ में ये मैं डब्बे वाले टमाटर यूज़ कर रही हूँ। तो ये मैंने तकरीबन आधा डब्बा था, वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। और इसको मैं अभी अच्छी तरह भून लूँगी जब तक कि मसाला जो है अच्छी तरह से गल नहीं जाता। अभी इसी चूल्हे के ऊपर, चूल्हा मैंने यही वाला चूल्हा मैंने ऑन कर लिया है, और इसी पे मैं इसको पका रही हूँ। तो इसके अंदर ये देखिए डोई के साथ इसको मैंने अच्छी तरह मैश कर लिया है टमाटर्स को, और थोड़ा सा मैंने पानी डाला था कि टमाटर जो है वो इसके अंदर गल जाएँ। और जो ही ये टमाटर गल गए हैं और घी जो ऑयल है वो अलग छूट गया, तो अभी देखिए मैं इसमें मैं डाल रही हूँ किडनी बीन्स। और इसके बाद मैंने इसको किडनी बीन्स को मैंने रात को ही भिगो के रख दिया था। तो ये पूरी रात भीगे रहे हैं। इसमें मैंने कोई चीज़ नहीं डाली, सिर्फ पानी डाला धो के। तो पानी डाल के तो मैंने इनको छोड़ दिया। तो ये अभी सुबह जो है पकाने से पहले फिर मैंने खुले पानी से इनको अच्छी तरह धो लिया है, और अभी ये रेडी थे इसको पकने के लिए। तो मसाला वगैरह बनाने के बाद अभी मैंने इनको डाल दिया है प्रेशर कुकर में। और उसके बाद मैंने इसको इसके अंदर उबलता हुआ पानी डाला है। तकरीबन इसके अंदर 3 जो कप हैं मैंने वो डाल दिए हैं। और इनको मैं एक दफ़ा बीच में खोल के ज़रूर चेक करूँगी। अगर तो अच्छी तरह ये गल गए हैं तो ठीक है, नहीं तो थोड़ा सा और पानी डाल के मैं इसके अंदर इसको और थोड़ा मैं गला लूँगी। तो ये देखिए अभी मैंने इसको प्रेशर कुकर लगा दिया है, और इसका मैं इसको ज़्यादा मैंने 15 मिनट जो है मैंने इसको पकने देना है। फिर उसके अंदर मैं खोल के देखूँगी, ना गले तो फिर थोड़ा सा और पानी डाल के तो फिर मैं इसको और मैं एक 5 मिनट तक के लिए और पका लूँगी। तो ये देखें दूसरी तरफ मेरा दूसरे देचकी में पानी उबल चुका है, और मैंने चावल अभी डाल दिए हैं। और इसको फिर मैं हिला के तो इसको पकने के लिए मैं रख दूँगी। और उसके बाद ये चावल जो हैं ज़्यादा टाइम वैसे भी लगाते नहीं हैं, तो ये अभी ये पकने के लिए
तैयार है। तो आग इसके ऊपर फुल है। और अभी जब जो ही ये चावल डालो तो पानी जो है वो रूम टेम्परेचर पे इस पे बॉइलिंग लेवल का जो होता है उससे कम हो जाता है। तो इसलिए इसका मैं वेट करूँगी जब तक कि दोबारा पानी उबलता नहीं है। तो जब थोड़ा पानी का उबाल आएगा तो चूल्हा मैं थोड़ा सा आस्ता करूँगी, मीडियम पे भी नहीं लेके जाना लेकिन फुल भी नहीं रखना, थोड़ा सा नीचे करना है। तो मैं इसको ऐसे छोड़ दूँगी जब तक कि मेरे चावल जो हैं पक के तैयार होते हैं। तो अभी इसमें अगर आप लोगों को मेरा ये चैनल पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और मैसेज इसमें ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये वीडियोस कैसी लगी। तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और अगर कोई सजेशन हो तो वो भी दीजिएगा। तो मैं ज़रूर ट्राई करूँगी कि आपके सजेशन पे पूरी उतरूँ। और जैसा कि आप लोग सबको पता है कि ये मेरा चैनल नया है अभी, तो अभी तो अभी ये मैं चावलों के लिए तड़का रेडी कर रही हूँ। ये मैंने फ्राई पैन रखा है, इसमें तकरीबन 2 से 3 टेबलस्पून मैंने ऑयल डाला है और इसमें मैं ज़ीरा डाल दूँगी साबुत, और उसमें थोड़ा सा मैं धनिया डाल दूँगी और उसको मैं चावलों के ऊपर जो है वो ऊपर डाल दूँगी और इसको मैं बंद करके रख दूँगी। और जब ये दाल रेडी हो जाएगी तो फिर हम उसके साथ में खाएँगे। तो यहाँ पे भी ये ज़ीरा पाउडर जो है वो रेडी हो रहा है। और हल्का सा इसको मैंने जो इसके ऊपर कलर आए तो फिर इसको चूल्हा मैंने बंद कर देना है। तो अभी चावल जो है मेरे बिल्कुल रेडी हैं और अभी मैंने इनको दम पे देना है। चूल्हा बंद है बिल्कुल, एक चावल गले हुए हैं लेकिन थोड़ा सा वो आदत है मुझे तो मैं थोड़ा सा वो दम पे डाल देती हूँ। ये देखिए साथ में मैंने सुरख मिर्चें जो हैं ड्राई वाली वो 3-4 मैंने डाल दी हैं। तो इनको मैं थोड़ा सा बस हिलाऊंगी, बहुत ज़्यादा काली नहीं करनी। तो ये अभी देखिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ और ये अभी मैं बंद करके ऊपर से कवर, तो ये मैं इसको रख दूँगी। तो ये मेरे चावल बिल्कुल रेडी हैं अभी। तो इनको अभी सिर्फ हम उसी वक्त खोलेंगे जब हमने खाना है। और दूसरी तरफ जो है प्रेशर कुकर वो भी चल रहा है। अभी इसको मैंने खोल के देखना है कि उसका क्या हाल हुआ है। देखिए अभी मैंने तकरीबन 15 मिनट होने वाले हैं अभी। तो ये देखिए अभी मैंने तकरीबन 5 मिनट के बाद मैंने ये चावल जो हैं इनको दोबारा खोला है सिर्फ आपको दिखाने के लिए कि ये देखिए मेरे चावल बिल्कुल रेडी है और इनका एक एक दाना जो है वो बिल्कुल अलग है। और चावलों को हमेशा साइड से जो है बनाया जाता है, मिडल से नहीं में चावल बन जाते हैं। तो ये अभी मैं इसको हिला के तो अभी मैं ये रख दूँगी कि अभी ये दाल रेडी नहीं हुई, तो इसलिए अभी इसको मैंने ठंडे करने का कोई फ़ायदा नहीं, तो मैं ये बंद करके रख दूँगी। तो मैं आपको दोबारा कहूँगी कि अगर आप लोगों को मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। और ये देखें अभी मैंने प्रेशर कुकर की को जो है वो खोल दिया है और इसको भी मैं चेक करूँगी कि दाल का क्या बना। तो ये अभी मैं देख रही हूँ तो दाल बिल्कुल गल गई है, देख सकते हैं अभी। तो इसको मैं थोड़ा सा साइडों से दाल को लेकर साइडों से थोड़ा थोड़ा मैश कर लूँगी। हालांकि दाल बिल्कुल गली हुई है लेकिन जो है मैं फिर भी थोड़ा सा मैश करूँगी कि दाल जो है अच्छी तरह से ग्रेवी जो है ज़रा थिक हो जाए। थोड़ी सी मैश हो जाएगी दाल तो थिक हो जाएगी। कई दफ़ा मैं प्लेट में डाल के तो तब मैश कर लेती हूँ, कई दफ़ा मैं डो के साथ ही जो है मैश कर देती हूँ। तो ये जब भी है आप उसी वक्त कर लें, इसका कोई कोई रूल नहीं है कि कब करें। तो ये देखिए अभी मेरा मैं इसमें गरम सूखा सॉरी धनिया फ्रेश धनिया डाल रही हूँ और मैंने इसमें जो है गरम मसाला जो है मैंने ये एंड में डाला है। तो ये मैंने पहले गरम मसाला नहीं डाला था जब मैंने स्टार्टिंग में शुरू किया, बाकी सारी चीज़ें डाली थी लेकिन गरम मसाला मैंने अभी डाला है। तो अभी ये देखिए मैं दाल को थोड़ा मैश कर रही हूँ। तो ऑलमोस्ट ये मेरी दाल जो है दाल भी अभी रेडी है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़। These guys are so annoying. I'm always dying to them because they have this shield. I think they should go straight in.
You got all the wins about FaceTiming it.